Okay, the first question is solution. Solution. Then find that this means percent solution of is you are knowing about the formula of the listening, you can find out the molar mass. So a solution containing 10.2 grams of glycerin per liter is isotonic with 2% solution of glucose. And what is the molar mass of glycerin? Either you know about the molar mass as such, वो भी कभी कभी similar नहीं आता, points में variation आ जाती हैं. तो जो formula लगेगा हमें दिया गया है कि isotonic है, इसका मतलब दोनों का osmotic pressure same है. Means osmotic pressure of glycerin is equal to osmotic pressure of glucose. ठीक है, as they are isotonic with each other. ठीक है, अब what is osmotic pressure? We know that it is a concentration RT. Now what is our concentration and number of moles upon volume RT? Number of moles over volume RT. ठीक है बेटे, so see what is concentration N by V. अब आपको what is given? A solution containing 10.2 gram of glycerin. ठीक है, how you will find out the number of moles? एक glycerin का अगर लिखे तो here will be 10.2 gram m into. ठीक, R, T are the common, वो cancel out हो जाएंगे. R, T is a common, that will be cancel out. 2 upon 180. ठीक है बेटे? By rearranging, you will get this one. From here, you will get M. Because you are with, see बेटे ध्यान से, 10.2 gram glycerin का given है, given mass आपको given है. मास, मोलर मास आपको निकालना है जो आपने एम अज्यूम कर लिया. इधर गिवन मास आपको गिवन है 2 180, इसका मोलर मास है, हमने प्लेस कर लिया. 2% सॉल्यूशन ऑफ ग्लूकोज है. ठीक है, वी हैव टेकन लाइक दैट ओनली. So finding the molar mass, if you will find the molar mass, you will get 10.2 into 18 divided by 2, that is 91.8. Okay.
नाउ नेक्स्ट इज बेटे 10 ग्राम ऑफ अगेन दिस काइंड ऑफ न्यूमेरिकल आइसोटोनिक वाला 10% ऑफ यूरिया राइट डाउन सॉल्यूशन ऑफ यूरिया इज आइसोटोनिक विद 6% of a non volatile solute x and you have to find the molar mass of x again okay they are giving us the 10% solution of urea is isotonic with 6% solution of volatile solute. अगर हम 10% की बात करें बेटे, if I am talking about 10%, तो means हमने 10 ग्राम डिजोल्व किया है 100 ग्राम. अगर मैं 10% की बात करूं, इसका मतलब मैंने 10 ग्राम 100 ग्राम मतलब गिवन मास क्या है बेटे 10 और मोलर मास यूरिया का हो गया 60. So here you can find number of moles of urea. That is 1/6. ठीक? That is 1/6. So weight of solute. अब हमें next में देखो x दिया है 6% of solution of non-volatile. ये जो 6% दिया है इसका मतलब x है. That is 6 ग्राम. इस सॉल्यूट का एक्स मतलब 6 ग्राम को हमने 100 ग्राम में डिसॉल्व किया है. ठीक है. अब अगर इसके नंबर ऑफ मोल्स निकालने हो तो हम क्या बोलेंगे? नंबर ऑफ मोल्स ऑफ एक्स मींस गिवन मास 6, मोलर मास हमने एक्स अज्यूम कर लिया. अब हमने मोलर मास ही तो निकाल लिया. अब ये दोनों आइसोटोनिक है तो नंबर ऑफ मोल्स इक्वल है. That is 1/6 = 6/x. ठीक है बेटे. तो अगर x उधर ले जाओ और 6 इधर ले जाओ तो you will get answer 6 × 6 that is 36. Okay. Next question related to osmotic pressure. 3 each I will take from each colligative property. Osmotic pressure of a solution Osmotic pressure means pi of a solution containing टू ग्राम डिजॉल्व प्रोटीन पर 300 cm³ ऑफ सॉल्यूशन इज 20 mm of Hg at 27 degrees Celsius. So you have to find the molar mass of the protein. ठीक है बेटे. The molar mass of the protein. ठीक. So again we know that pi is equal to CRT
देन पाई इज इक्वल टू एन अपॉन वी आर टी, देन वी अगर उस तरफ ले जाओ इज इक्वल टू एन आर टी, इजंट इट? ठीक है, पाई किसके इक्वल होता है बेटे? सी आर टी। ये इसके किसके इक्वल हो जाएगा? एन अपॉन वी आर टी। और ये किसके हो जाएगा? पाई वी इज इक्वल टू एन आर टी। ओके, नाउ व्हाट इज एन? एन वी आर अवेयर अबाउट कि एन क्या होता है, इट इज नंबर ऑफ मोल्स। तो पाई वी नंबर ऑफ मोल्स क्या होता है? गिवन मास ओवर मोलर मास इंटू आर टी। गिवन मास ओवर मोलर मास इंटू आर टी, दैट इज गिवन वेट इंटू मोलर वेट इंटू आर टी। तो हमने क्या निकालना है इसमें बेटे? पाई कंटेनिंग, यू हैव टू फाइंड आउट द मोलर मास ऑफ प्रोटीन, दैट इज यू हैव टू फाइंड द मास, दैट इज यू हैव टू फाइंड द मोलर मास ऑफ द प्रोटीन। सो इट विल बी गिवन मास, दैट इज डब्ल्यू ए, दैट इज वेट ऑफ सोल्यूट ओवर वॉल्यूम इंटू आर टी डिवाइडेड बाई पाई। तो गिवन मास दैट इज टू इंटू आर, आर इज अ गैस कॉन्स्टेंट विच है वैल्यू 0.0821। ठीक है बेटे, वट इज टेम्परेचर गिवन अस? 27। इसको हम 273 से प्लस करेंगे कि हमें कैलविन में आ जाए, दैट इज 300 कैलविन। सो हियर वी विल यूज 300। और जो हमें दिया हुआ है एम एम एच जी में दिया हुआ है, टू कन्वर्ट इट वी विल मल्टीप्लाई बाय 760। ठीक है, टू कन्वर्ट इट वी विल मल्टीप्लाई बाय 760। एंड व्हाट इज द वॉल्यूम? इट इज इन 300 क्यूबिक सेंटीमीटर क्यूब। अगेन टू कन्वर्ट इट, इट विल कम अराउंड 0.3 इंटू 20 इज योर प्रेशर। हरी अब फाइंड आउट। हरी अब बेटे एक अदर मैं निकल जा। Okay, your answer will be 6239.6 gram per mole, that is molar mass. Now I am taking about the numerical of vapor pressure, and then I will take some of the few conceptual question written. So write down. Vapor pressure of pure liquid x is 2 atmosphere. At 300 Kelvin, it is lowered to 1 atmosphere
on dissolving one gram of Y in 20 gram of X if molar mass of X is 200 what is molar mass of Y? ठीक बेटे, अगेन अंडरस्टैंड द क्वेश्चन. वेपर प्रेशर ऑफ प्योर लिक्विड, जब लिक्विड एक प्योर फॉर्म में होता है एक्स, तब तो वेपर प्रेशर एग्जर्ट करता है वो 2 एटमॉस्फेयर, इतने टेम्परेचर पे 300 केल्विन पे. अब इट इज लोअर टू 1 एटमॉस्फेयर, और ये लोअर हो गया बेटे 1 एटमॉस्फेयर तक जब हमने इसमें एक नॉन वोलाटाइल सोल्यूट एड किया. कितना? 1 ग्राम. कितने? 20 ग्राम ऑफ लिक्विड एक्स. अगर मैं 20 ग्राम लिक्विड एक्स ले लूं और उसमें 1 ग्राम वाई ऐड कर दूं, तो जो वेपर प्रेशर है वो 1 एटमॉस्फेयर तक लोअर हो जाता है. तो अगर मोलर मास आपको एक्स का गिवन है, तो आपको मोलर मास वाई का निकालना है. इफ योर मोलर मास ऑफ एक्स इज 200, देन यू हैव टू फाइंड आउट द मोलर मास ऑफ वाई. ठीक है. अब हमें पता है अगर रिलेटिव लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर निकालनी है, तो पी नॉट ओवर पी ए कितना प्योर सब्सटेंस का था. हाँ देखो, इसने निकाल भी लिया. शे वेरी गुड. पी नॉट इज इक्वल टू एन बी अपॉन एन ए. तो इनिशियल वेपर प्रेशर इट इज गिवन टू यू, दैट इज 2. बाद में कितना हुआ? दैट इज 1. तो 2 माइनस 1 अपॉन 2. अब ये क्या है? गिवन मास दैट इज देखो, दिस इज अ मोल फ्रैक्शन. तो मोल फ्रैक्शन एन ए, ए बी तो बहुत कम हो गया. अगर हम मोल फ्रैक्शन निकाले तो ऐसे है, बी को नेग्लिजिबल मान के हम ये एन ए लेते हैं. ठीक है. तो एन ए क्या है? गिवन मास ओवर मोलर मास इनटू गिवन वेट इनटू मोलर. अब ध्यान से देखो बेटे, गिवन वेट इट इज गिवन टू यू, दैट इज 220. मोलर मास 200 गिवन है. एक 1 ग्राम भी गिवन है आपको. सबकी वैल्यू पुट करो. 1 into 200 divided by 2, you will get MB, that is 20. अब थोड़े से बेटे ग्राफिकल क्वेश्चन देखो. And then option, listen to the options carefully. ये वेपर प्रेशर आपको गिवन है. दिस इज टेम्परेचर गिवन. Now one curve is given here. It is Q. Other
This is y, xy, this is pq. And this is dt. Now what they are asking? PQ curve is for solvent. जो ये PQ ऊपर वाली curve है, A point पे, this is a solvent. XY curve is for solution and delta T is depression in the freezing point. इसके हिसाब से PQ curve solvent की है, they are saying. और आपकी XY curve solution की है और डेल्टा टी क्या है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट. या पी क्यू कर्व सॉल्यूशन की है बेटे, एक्स वाई कर्व सॉल्वेंट की है एंड डेल्टा डी इज एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. ओके, थर्ड ऑप्शन पी क्यू कर्व सॉल्वेंट की है, एक्स वाई कर्व सॉल्यूशन की है एंड डेल्टा टी इज मोलर एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. या पी क्यू कर्व सॉल्वेंट की है, एक्स वाई कर्व सॉल्यूशन की है एंड डेल्टा टी इज एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. अगेन बेटे, ऑप्शन वन में ये हमें कह रहे हैं कि पी क्यू सॉल्वेंट की है और एक्स वी सॉल्यूशन की है और जो डेल्टा टी है डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट. जो पहली कर्व है वो आपकी सॉल्वेंट की है, सेकेंड कर्व सॉल्यूशन की है और डेल्टा टी इज डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट. सेकेंड ऑप्शन में फर्स्ट कर्व सॉल्वेंट की, दैट इज पी क्यू सॉल्यूशन की, पी क्यू इज ऑफ सॉल्यूशन, एक्स वाई सॉल्वेंट की और डेल्टा टी है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. थर्ड ऑप्शन में पी क्यू कर्व सॉल्वेंट की है, एक्स वाई कर्व सॉल्यूशन की है और डेल्टा टी इज मोलर एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. और फोर्थ ऑप्शन में पी क्यू कर्व इज सॉल्वेंट, एक्स वी कर्व इज सॉल्यूशन एंड डेल्टा टी इज एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. बेटे द ऑप्शन इज फोर्थ वन, ध्यान से देखो बेटे. एलिवेशन इन, जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो वेपर प्रेशर इंक्रीज करता है. जब सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर जो है एटमॉस्फेयर प्रेशर के इक्वल हो जाता है तो ये जो है इट विल बॉइल एट टी. ठीक है, इट विल बॉइल एट डी. यस, आप शिवम यू आर राइट. ठीक, अब आपने सॉल्यूशन ले लिया तो ये अब कर्व आ रही है तो दिस इज एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. अब पहले ये बॉइल टी पे हो रहा था, अब ये हायर टेम्परेचर पे बॉइल हो रहा है क्योंकि आपने इसमें क्या डाल दिया बेटे, सॉल्यूट ऐड कर दिया. तो अब ये क्या आ गया, दैट इज एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट. ओके, अब एक और कर्व वाला क्वेश्चन देखो बेटे. You are given with R, Q, P, and this is S. Now this is the point is T. Okay, so this is vapor pressure, and this is T. अब कह रहे हैं जी पी क्यू, पी क्यू लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन है, क्यू आर सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन है और एस टी लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट है.
यहाँ पे टी चाहिए जो ये नहीं दे रहे, अभी तो ऐसे टी बोलोगे आप। ठीक है बेटे, पी क्यू जो फर्स्ट कर्व आपको नजर आ रही है, दे आर सेइंग पी क्यू लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन है। ये पी क्यू एक लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन है और क्यू आर आपकी सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन है और एस टी आपकी लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट है, या पी क्यू आपकी बेटे लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट है, क्यू आर सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट है और एस टी लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन है, या पी क्यू लिक्विड स्टेट ऑफ अगेन सॉल्वेंट है, क्यू आर सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन है और एस टी इज लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन, या डी पी क्यू आपकी सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट है, क्यू आर आपकी लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट है और एस टी आपकी सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन है। हाँ जी बेटे, सी विदाउट ऑप्शन ये आपको डिफ्रेक्शन इन फ्रीजिंग पॉइंट का एक क्वेश्चन है। ठीक है, अगर इसको ध्यान से देखो बेटे, ये प्योर फॉर्म में इतने टेम्परेचर पे फ्रीज करता था, जब आपने सॉल्यूशन फॉर्म में ले गए तो इसका डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट हो जाएगा। दैट इज मान लो टी से, टी नॉट से ये टी गया चला जाएगा, दैट इज डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। अब लिक्विड, पहले ये क्या गिवन है बेटे, दिस इज लिक्विड स्टेट ऑफ द सॉल्वेंट। ठीक है, अब यहाँ पे आके ये फ्रीज करना शुरू किया, तो जब यहाँ पे आके फ्रीज करना शुरू होता है तो सॉलिड और लिक्विड स्टेट को एग्जिस्ट करते हैं, सॉलिड एंड लिक्विड स्टेट को एग्जिस्ट। ओके, सो क्यू पे आके सॉलिड एंड लिक्विड स्टेट क्या करेंगे बेटे, को एग्जिस्ट, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट। तो यहाँ पे एक सॉल्वेंट है मान लो वाटर, ये 100 डिग्री पे फ्रीज कर रहा है, तो ये इसका फ्रीजिंग पॉइंट हो गया, जहाँ पे आपकी लिक्विड और सॉलिड स्टेट को एग्जिस्ट करती है, और यहाँ पे उस वो सॉलिड फॉर्म में दैट इज आइस की फॉर्म में चला गया। अब आपने इसके बीच में क्या डाला, नमक। ठीक है, अब नमक डाला तो इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो क्या हो जाएगा, डिप्रेस करेगा। तो अब जो कर्व है देखो, पहले तो यहाँ पे ये फ्रीज करता था, अब यहाँ पे ये फ्रीज नहीं करा, फ्रीज यहाँ पे जाके करेगा पीछे जाके, तो तब तक ये किसकी फॉर्म में है, क्योंकि हमने इसमें नमक डाल दिया, ये सॉल्यूशन की फॉर्म में आ गया। तो ये जो कर्व जा रही है किसकी जा रही है बेटे जी, दिस इज फॉर द सॉल्यूशन। ठीक है, दिस इज फॉर द सॉल्वेंट, दिस इज फॉर द सॉल्वेंट अगेन, ये सॉल्वेंट लिक्विड स्टेट में है, ये सॉल्वेंट सॉलिड स्टेट में। ओके, एंड फिर उसके बाद ये जो कर्व है आपकी, दिस कर्व इज ऑफ द सॉल्यूशन फॉर्म। ओके बेटे, दिस कर्व इज ऑफ द सॉल्यूशन फॉर्म, क्योंकि नाउ देयर इज अ डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। ओके, फ्यू मिक्सचर फॉर्म्ड बाय मिक्सिंग टू कंपोनेंट आर गिवन, विच ऑफ द फॉलोइंग बाइनरी मिक्सचर विल हैव सेम कॉम्पोजिशन इन लिक्विड एंड वेपर फेज। ठीक है बेटे, विच हैव सेम कॉम्पोजिशन इन लिक्विड एंड वेपर फेज, जो लिक्विड और वेपर फेज में सेम कॉम्पोजिशन रखेंगे। तो फर्स्ट सॉल्यूशन गिवन टू यू इज इथेनॉल एंड क्लोरोफॉर्म, सेकेंड सोल्यूशन इज गिवन टू यू इज नाइट्रिक एसिड एंड वॉटर, थर्ड इज गिवन टू यू इज बेंजीन प्लस टोलवीन, एंड फोर्थ इज गिवन टू यू दिस इथाइल क्लोराइड एंड इथाइल ब्रोमाइड।
यस, इसमें बेटे टू करेक्ट हैं। कहते जी ये मिक्सचर है, ये मिक्सचर टू कंपोनेंट को मिक्स करके बने हुए हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग बाइनरी मिक्सचर विल हैव सेम कॉम्पोजिशन इन लिक्विड एंड वेपर फेस? द आंसर विल बी बेटे इथेनॉल एंड क्लोरोफॉर्म, नाइट्रिक एसिड एंड वाटर, बोथ बोथ दीज बोथ आर एजियोट्रॉप विच हैव सेम कॉम्पोजिशन इन लिक्विड एंड वेपर फॉर्म एंड डिस्टिल्ड। ओके, सो बेल इज आउट, टुमोरो विल स्टार्ट, स्टार्ट के टुमोरो विल अगेन डू द रिवीजन ऑफ ऑर्गेनिक, 2 days आर लेफ्ट।